चालाक तूता। तूता फिर से तख्त पर बैठा मजे से फल खा रहा था। अब कोई मुझे धोखा नहीं दे सकता। लेकिन एक दिन एक नया वजीर आया और बोला, बादशाह सलामत, क्या आप मुझसे एक छोटी सी बात मानेंगे? पहले बताओ बात क्या है? वजीर बोला, सिर्फ एक बार आंखें बंद करें, आपको एक जबरदस्त सरप्राइज मिलेगा। तूता हंसा और बोला, मैं इतना चालाक हूँ, मुझे कैसे धोखा दे सकते हो? फिर इसने अपनी आंखें बंद कर लें। जैसे ही तूते ने आंखें बंद की, वजीर ने फौरन एक पंजरा उठाया, तूते को पकड़ा और अंदर बंद कर दिया। ये क्या किया? बादशाह सलामत, मैं भी चालाक हूँ।